अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये लेज़ोवेट है। ये हम बर्ड्स की विटामिन ए और सी की कमी पूरी करने के लिए इस्तेमाल करवाते हैं। इससे बर्ड्स बहुत हेल्दी और एक्टिव रहते हैं। ये 1 लीटर पानी में 1 ml देना चाहिए और 15 दिन के बाद इसको दोबारा इस्तेमाल करवाना चाहिए। इससे बर्ड हेल्दी और एक्टिव रहता है और इसमें कोई माइट्स या इशू नहीं आते कोई भी। ये हम सारे बर्ड्स को पानी में डाल के देते हैं 15